चलो रेडी हो गया। अरे नहीं, पूरा नया कपड़ा खराब करी उसकी। तुम्हें भी भिगाऊंगा। तभी इसकी तबीयत खराब होने लगती है और खांसी हो जाती है। तुम्हें तो खांसी हो रही है, चलो चलो और करोगे मस्ती। हो गया ना तबीयत खराब, रुको डॉक्टर आते ही होंगे। नमस्ते, क्या प्रॉब्लम है हड्डी को? तबीयत खराब हो ही गया। तबीयत खराब? तो मैं क्या करूं? इलाज करो। अरे हाँ, भूल ही गया था, हड्डी इंजेक्शन से ठीक होगी। उधर देखो ना, शर्म नहीं आती? अरे कंट्रोल नहीं हुआ। चुपो चुपो। अब तुम बिल्कुल ठीक हो ही जाओगी। नहीं, पर क्यों? कोई सब्सक्राइब नहीं करता जी। अरे करते अच्छा ना करी